Hello student, welcome to my channel. So today we are going to discuss next numerical which is based upon derivation of the relation between the various quantity. Ek numerical hum last video mein kar chuke hain. Next we are doing the second numerical which is given that period T of a time of a oscillation of a gas bubble from the explosion. इसका मतलब time period of oscillation given है. So हम लोग जैसे हमने कल सीखा था कि जो चीज़ depend कर रही है वो सामने लिखेंगे. So T is directly proportional to, क्योंकि इन्होंने capital T बोला है तो हमने capital T ही लिखा है. It depends upon P, D and E. So हमने लिख लिया यहाँ पे P, D and E. अपनी तरफ से इसकी पावर दे दीजिए A, B, C. Where P is the pressure, D is the density and E is the total energy. So what is T? T is the oscillation of the gas bubble which is capital T. So इसका dimension formula of capital T कितना होएगा? Capital T. So dimension formula of pressure is equals to M L minus 1 T minus 2. So dimension formula of small d which is the density, density का dimension formula क्या होता है? Mass divided by volume. So that is m l minus 3. Last one है हमारा energy. So energy का formula क्या होता है? m l square t minus 2. Is that clear? So ये वाली हमें dimension formulas हम लोगों को पता है. Now put the values. So इनकी जगह पे हम लोग values put करने जा रहे हैं. So t की value क्या आएगी? m0 L0 T1, is that clear? Is equal to, यहाँ पे equal to का sign हटाएंगे, हमारे पास क्या आ जाएगा? K, which is a constant. जब भी हम derivation करेंगे तो constant term को बीच में नहीं लिखते, इसलिए यहाँ पे मैं equal to का sign लगाकर K की value नहीं लिख रही. P की value क्या है? M L minus 1 T minus 2 और D की value कितनी है? M L minus 3 और E की value कितनी है? M L square T minus 2. अब इसकी powers डाल दीजिए A, B, C. Now open the bracket. M की power क्या आ जाएगी? A. L की power minus A और T की power minus 2A. Similarly M की power B, L की power minus 3B. Then again M की power C, L raised to power 2C, T raised to power minus 2C. Now When bases are same, then powers are added. So m की power कितनी आएगी? A plus B plus C. So ये हमारी m की powers आ गई. Then m के बाद क्या आएगा? L. So l की power minus A minus 3B plus 2C. So कितना आ गया? Minus A plus B minus 2 plus 2C. Then t की values. T कितना आएगा? Minus 2A और minus 2C. Minus 2A minus 2c. Now apply principle of homogeneity. What is principle of homogeneity? Homogeneity में क्या था? उसकी powers को हमने compare करना है. So यहाँ पे लिख लो apply principle of homogeneity. Homogeneity. अब homogeneity क्या है? उसकी powers को compare करना है. So उस तरफ हमारा क्या था? M0. इसका मतलब M0 L0 T1 is equals to M raised to power A plus B plus C, L raised to power minus A minus 3B plus 2C और T की power कितनी आई थी? Minus 2A minus 2C. So principle of homogeneity मतलब M की powers को compare करना है. इसका मतलब क्या आएगा? A plus B plus C equals to 0. ठीक है, यहाँ से ABC का किसी का आंसर नहीं आया. देन L की पावर्स को कंपेयर करो. सिमिलरली माइनस A माइनस 3B प्लस 2C इक्वल्स टू 0. देन लास्ट T वाली टर्म को कंपेयर करो. माइनस 2A माइनस 2C इज इक्वल्स टू 1. यहाँ से कॉमन माइनस निकाल लीजिए, यहाँ पे आ जाएगा माइनस 1. देन अब इसको इक्वेशन नंबर 1 दे दो, इसको इक्वेशन नंबर 2 दे दो और फर्स्ट और सेकंड को इस तरह से कंपेयर करो कि हमारा B कैंसिल आउट हो जाए और A और C की फॉर्म में हमारा कुछ ना कुछ आ जाए. इसका मतलब हमें B को कैंसिल आउट करना है. सो फर्स्ट इक्वेशन को हम 3 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे. सो वी गेट 3A प्लस 3B प्लस 3C.
थ्री को जब जीरो के साथ मल्टीप्लाई करोगे सो वी गेट जीरो। ये वाली टर्म हम एज सच लिखने लगे हैं, माइनस ए माइनस थ्री बी प्लस टू सी इक्वल्स टू जीरो। सो देखिए थ्री वाली ये प्लस की टर्म है, ये माइनस की, बोथ आर कैंसिल आउट। थ्री में से वन गया टू ए, क्योंकि बड़ा प्लस है तो प्लस का साइन रहेगा, प्लस फाइव सी इक्वल्स टू जीरो। लेट अस सपोज ये हमारी थर्ड इक्वेशन थी और ये हमारी फोर्थ है। अब कंपेयर करो सेकेंड और थर्ड को। सो यहाँ पे क्या आ गया, टू ए प्लस टू सी इक्वल्स टू माइनस वन। ये आंसर, टू ए प्लस फाइव सी इक्वल्स टू जीरो। नाउ साइन चेंज कर दीजिए, जब साइन चेंज करोगे बोथ आर कैंसिल आउट। यहाँ पे आ गया माइनस थ्री सी इज इक्वल्स टू माइनस वन। सो माइनस के साथ माइनस कैंसिल, सी का आंसर कितना आ गया, वन ओवर थ्री। यहाँ से हमारा सी का आंसर आ गया विच इज़ वन ओवर थ्री। इज दैट क्लियर? सो मेरे पास स्पेस नहीं है, दैट इज़ वाई यहाँ से मैं रब कर रही हूँ। सो हमें सेकेंड और थर्ड इक्वेशन चाहिए थी, अब रब हो गया। नाउ हमारे पास ये इक्वेशन ऑलरेडी थी, फर्स्ट सेकेंड और थर्ड। नाउ पुट वैल्यू ऑफ सी इन इक्वेशन नंबर थर्ड। जब यहाँ पे इसकी वैल्यू पुट करेंगे वी गेट माइनस टू ए माइनस टू इंटू वन ओवर थ्री इज इक्वल्स टू वन। जब ये वाली टर्म दूसरी तरफ लेके जाएंगे सो वी गेट पॉजिटिव आंसर। सो थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री प्लस टू फाइव, फाइव ओवर थ्री माइनस टू ए। देन इस टू को भी दूसरी तरफ ले जाइए, इस तरह से ये माइनस भी दूसरी तरफ ले जाओ, सो वी गेट फाइव डिवाइडेड बाय सिक्स। सो ए का आंसर कितना आ गया, फाइव डिवाइडेड बाय सिक्स। ये हमारा सी और ए आ गया। अब फर्स्ट इक्वेशन में ए और सी का आंसर पुट कर दो, सो बी का आंसर कितना आ जाएगा, माइनस ए माइनस सी, ये दूसरी तरफ ले गए। सो ए की वैल्यू हमारी कितनी थी, माइनस फाइव ओवर सिक्स। देन सी का आंसर कितना था, वन ओवर थ्री। माइनस माइनस कैंसिल आउट, सो फाइव ओवर सिक्स माइनस वन ओवर थ्री। जब आप इसका एलसीएम लोगे देन उसको सॉल्व करो, ये आ गया सिक्स, फाइव माइनस टू, ये कितना आ गया, थ्री डिवाइडेड बाय सिक्स, कटिंग करके आ गया वन ओवर टू। इसका मतलब बी का आंसर कितना आ गया आपका, बी का आंसर आ गया वन ओवर टू। नाउ पुट ए बी सी इन इक्वेशन नंबर वन। आपकी इक्वेशन नंबर वन क्या थी, सो आपकी इक्वेशन फर्स्ट थी टी इज इक्वल्स टू के पी रेस टू पार ए डी रेस टू पार सॉरी डी रेस टू पार बी ई रेस टू पार सी। सो टी का आंसर कितना आ गया, के पी माइनस फाइव ओवर सिक्स, डी की वैल्यू बी विच इज वन ओवर टू, ई की वैल्यू वन ओवर थ्री। जो माइनस की टर्म है वो नीचे ले जाओ, सो वी गेट डी ई वन ओवर थ्री वन ओवर टू डिवाइडेड बाय पी की पावर फाइव ओवर सिक्स। सो दिस इज आर फाइनल आंसर। इज इट क्लियर? थैंक यू।